Good morning, children. Hope you all are fine and are having fun. Today, we are going to learn with a lot of fun in this English language class. Children, your parents want you to be able to not only read and write in English, but also to speak in English. And this session deals with spoken English. Because correctly and clearly spoken English is always good to hear. So firstly, we will learn about phonetic words. Now, firstly, we should know what is a phonetic word. Now, there are some alphabets, rather letter, like A. A is pronounced as A. Now, when another letter is attached to A, the pronunciation slightly changes. Like if we attach I to A, then we pronounce it as A. Right? This will be clear as I'll be giving you some examples. So we begin with the first set. Right? So here we are dealing about the phonetic words जिनका मतलब है कि एक मेन लेटर होगा, मान लीजिए ए, और उसके साथ जब हम दूसरा कोई लेटर अटैच करते हैं तो उसको बोलने का तरीका थोड़ा सा बदल जाता है. ओके, सो वी बिगिन विद द फर्स्ट लिस्ट दैट इज ऑफ AI sound. Here, the sound of AI will come from these words. In words mein, A ka sound aayega. Ye first word is jail. Spelling dekhiye, J-A-I-L. And we are saying jail. A ka sound aaya na. Similarly, the second word is nail, and we will pronounce it as nail. Again, the sound of a is there. Third word, pail, then rail, then sail, snail, trail, and tail. Bachcho, सभी वर्ड्स में देखिए ए आई को ए करके प्रोनाउंस किया जा रहा है. टी ए आई एल, टेल. ऑलराइट, नाउ वी कम टू द सेकेंड लिस्ट इन विच ए जो हमारा बेस लेटर है इज अटैच्ड विद वाई एंड वी विल प्रोनाउंस इट एज ए. Right? See, in these words, the first word is B-A-Y and we say it bay. G-A-Y, gay. L-A-Y, lay. P-A-Y is pronounced as pay. P-R-A-Y, pray. P-L-A-Y, play. T-R-A-Y, play. And so ये जितने भी words थे इनमें हर spelling में A-Y आया और हमने उसको बोला, जैसे कि last word है T-R-A-Y और हमने बोला उसको tray. क्या बोला हमने? Tray. Right, children? The next list is having words which are having A-I-N in their spelling. Or sound aega an ka. Kiska aega sound? An. See this list. The first word being P-A-I-N. And we pronounce it as pain. P-A-I-N. Pain.
Second word, grain, grain. Then train, train. Then main, main. Then vain, vain. Then rain, rain. Then chain, chain. Then drain, drain. इन सभी वर्ड्स में, स्पेलिंग्स में ए आई एन था, मगर हमने जब इनको बोला, जैसे लास्ट वर्ड डी आर ए आई एन, तो हमने बोला इसको ड्रेन, एन का साउंड आना ज़रूरी है. ये सभी के सभी वर्ड्स जितने अभी तक हमने देखे, ये सभी में फोनिक साउंड किस लेटर का आ रहा है बच्चों? फोनिक साउंड आ रहा है ए का. किसका आ रहा है फोनिक साउंड? ए का. नाउ द लास्ट लिस्ट अमंगस्ट द वर्ड्स विथ फोनिक साउंड ए इज हैविंग, द वर्ड्स आर हैविंग ए आई आर इन देयर स्पेलिंग. सी, दिस इज द लिस्ट. द फर्स्ट वर्ड बी is A-I-R, air. Air ka hi sound aayega. F-A-I-R, fair. B-A-I-R, bear. M-A-I-R, mare. P-A-I-R, pear. L-A-I-R, layer. C-H-A-I-R, chair. S-T-A-I-R, stare. Yani वो वर्ड्स जिनमें ए आई आर एक साथ आता है, वहां पर हम स्पेल करते हैं ए, एयर, एयर. जैसे लास्ट वर्ड एस टी ए आई आर, वो हमने बोला इसको स्टेयर. ये साउंड बिल्कुल क्लियरली सुनाई देना चाहिए. ये जितने वर्ड्स थे, ये सभी के सभी फोनिक साउंड ऑफ लेटर ए कहलाते हैं. नाउ वी कम टू द नेक्स्ट ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैविंग, विच आर हैविंग द फोनिक साउंड्स ऑफ ई. इन ग्रुप ऑफ वर्ड्स में ई के साथ अलग अलग लेटर्स अटैच होंगे और उनको बोलने का तरीका बदलता जाएगा. जैसे तो ये सब, ये पूरी पूरी जो अगली लिस्ट है इज ऑफ द फोनिक साउंड्स ऑफ letter. Which letter, children? Phonic sounds of letter E. Right? So we begin with the first list. We begin with the first list here. The letters are having EA in their spelling. Right? The first word is, see, this is the list. The first word is B-E-A-R, bear. Ear, this sound should come out very clearly. B-E-A-R, bear. The second word, D-E-A-R, deer. P-E-A-R, peer. C-L-E-A-R, clear. W-E-A-R, wear. F-E-A-R, fear. Then S-E-A-L, seal. L-E-A-F, leaf. S-E-A-T, seat. And last but not the least, R-E-A-D, read. तो बच्चों, जिन वर्ड्स में की स्पेलिंग में E-A आता है, जैसे कि लास्ट वर्ड है हमारा R-E-A-D, हम इसको प्रोनाउंस करेंगे रीड. नाउ वी कम टू द सेकेंड लिस्ट. यहां पर ई के साथ एक और ई अटैच है. देर आर टू ईज इन द स्पेलिंग. और ये जब हम बोलेंगे तो भी ये चीज नजर आनी चाहिए. फर्स्ट वर्ड इज एफ आर ई ई,
and we pronounce it as free. H E E L, and we pronounce it as heel. P E E L, peel. K double E P, keep. P double E P, peep. S L E E P, sleep. Z E E P, zeep. W H E E L, wheel. F E E T, feet. And last, S W E E T, sweet. तो जिन लेटर्स में दो बार ई आता है वहां पर हम, जैसा कि लास्ट वर्ड है एस डब्ल्यू ई टी, तो उनको हम प्रनाउंस करते हैं स्वीट. राइट चिल्ड्रन, नाउ वी कम टू द थर्ड ग्रुप ऑफ वर्ड्स विथ फोनिक साउंड ई. एंड हियर द वर्ड्स एंड विद वाई बट वी प्रोनाउंस इट एज ई. ये जो वर्ड्स होते हैं ये वाई से एंड होते हैं मगर हम बोलेंगे ई. जैसे कि पहला वर्ड बी ए बी वाई, बेबी. एन ए वी वाई, नेवी. इन दो वर्ड्स में देखिए लास्ट लेटर इज वाई मगर हम जब बोल रहे हैं तो हम बोल रहे हैं ई. थर्ड वर्ड पी ओ एन वाई, पोनी. एफ ओ आर टी वाई, 40. देन एफ आई एफ टी वाई, 50. जे ई एल एल वाई, जेली. सी एच ई आर आर वाई, चेरी. एच ए एन डी वाई इज हैंडी. एच ए पी पी वाई इज हैप्पी. एंड टी आर ओ पी एच वाई इज ट्रॉफी. तो बच्चों ये लिस्ट कुछ ऐसे वर्ड्स की है जो एंड तो वाई से हो रहे हैं मगर जब हम बोल रहे हैं तो हम वाई न बोल करके ई बोल रहे हैं और हमको सुनने में ई आ रहा है. इन्हीं को कहते हैं फोनिक साउंड्स ऑफ ई वर्ड्स. नाउ वी कम टू द लास्ट लिस्ट ऑफ वर्ड्स विद फोनिक साउंड्स ई. यहां पर जो वर्ड्स हैं दे विल एंड विद ई वाई. दीज वर्ड्स विल एंड विद ई वाई मगर हम बोलेंगे ई. जैसे कि पहला वर्ड है डी ओ एन के ई वाई और हम बोलेंगे उसको डोंकी. क्या बोलेंगे हम इसको? डोंकी. सेकेंड वर्ड एम ओ एन के ई वाई और क्या बोलेंगे इसको? मंकी. थर्ड वर्ड एच ओ एन ई वाई एंड वी विल से वी विल प्रोनाउंस इट एज हनी. देन जॉकी. देन एच ओ सी के ई वाई इज हॉकी. एम ओ एन ई वाई इज मनी. टी आर ओ डबल एल ई वाई इज ट्रॉली. देन वी हैव ट्रकी, जेमिनी एंड द लास्ट इज चिमनी. बच्चों आपने देखा कि इन वर्ड्स में लास्ट में ई वाई आ रहा है मगर जब हम बोल रहे हैं तो साउंड किसका सुनाई दे रहा है? केवल ई का, वाई का नहीं. राइट. तो ये होते हैं फोनिक साउंड्स ऑफ ई वर्ड्स. ये वो वर्ड्स हैं जिनमें ई हमको प्रीडोमिनेंटली सुनाई देता है चाहे ई के साथ ए लगा हो, डबल ई हो, एंड वाई से हो या ई वाई से हो. तो बच्चों आज हमने सीखा फोनिक वर्ड्स के बारे में, फोनेटिक वर्ड्स के बारे में. इन वर्ड्स को यदि हम सही तरीके से बोलेंगे तो हमारी इंग्लिश और भी अच्छी हो जाएगी. चिल्ड्रन इट्स नॉट ओनली इम्पॉर्टेंट टू राइट और रीड
in English, it's equally important that you speak and speak correctly in English, because then only you will become well versed in English and your parents will feel proud of you. Okay, I hope you enjoyed today's session. Thank you, children, and have a great day.